जो है फिर चीटी देखना पड़ेगा, नहीं तो फिर डैम का चीटी खाएंगे जी। वो लोग अच्छा रिसोर्ट तक जाएगा, ठीक है, फिर उधर से घुमा के ला देगा। हाँ वही वही वही, हाँ ठीक ठीक।
वो भेज दीजिएगा, हम कर देंगे। बाकी पलटी कर लेना फिर चेंजेस। हाँ, ना ठीक है रे। ले भैया जी, एक बाइट लीजिए और बताइए टेस्ट कैसा है। भैया जी बताएं। ठीक है, ठीक है, हम अपने ही ले लेते हैं।